मोबाइल रिपेयरिंग करना, खतरों से खेलना एक ही बात है। क्योंकि जब से मैंने मोबाइल रिपेयरिंग करना शुरू किया है, तब से मैंने एक चीज़ को गौर किया है कि जब भी कस्टमर आपके पास कोई फ़ोन लेके आते हैं बनवाने के लिए और आपको उन्होंने फ़ोन दे दिया, आपने उसको बनाया, 5-10 मिनट का समय लगा, जो भी फ़ॉल्ट था आपने सही किया और उनसे आपने उसका जेन्युइन प्राइस चार्ज किया, उनके सामने ही बनाया और आपने उनसे 200-300-400 जो भी चार्ज लगा आपने उनसे चार्ज कर लिया। अब होगा क्या कि कस्टमर आपको वो पैसा देना ही नहीं चाहेगा। उनको लगेगा कि बहुत ज़्यादा ले रहा है, भैया 200 ले लो, भैया 300 ले लो, या फिर भैया बहुत ज़्यादा ले रहे हो। मतलब कहने का मतलब है कि आप उनके सामने अगर सही काम करके सही प्राइस लोगे तो उनको बिल्कुल देना एकदम, मतलब उनको लगेगा कि बहुत ज़्यादा है। लेकिन वही काम अगर आप अंदर जाके करके और उससे 1000 रुपये भी चार्ज कर लेते हो तो उनको बिल्कुल समझ में आएगा कि अरे हाँ, ये बहुत अच्छा काम कर दिए हैं।